गाड़ी को जोड़ने जा रहे हैं और ये एक टायर और ये दूसरा टायर ये नहीं लगा इसमें, ये फिर भी नहीं लगा इसमें। और अब देखो मैंने लगा दिया, अब लगाएंगे। ये क्या लगेगा? अभी भी नहीं लग रहा इसमें। अब क्या लगाएंगे? ओ ये तो नहीं लगेगा इसमें। ओ यस, ये लग गया इसमें। और अब ये ऊपर से लगाएंगे और ये फिट हो गया। हाँ हो गया, बिल्कुल हो गया, मैंने कर दिखाया। और अब ये नीचे से ये लगाएंगे, ये भी नहीं लग रहा है। ओ यस, पहले हमको फ्रेम लगाना चाहिए ये वाला। और ये देखो लग चुका है इसमें। और ये भी लगा दिया। और अब बारी आई इसकी। इसको हम कहाँ पे लगाएंगे? ये पीछे लगेगा, यहाँ पे लगेगा, यहाँ नहीं लग रहा। क्या पीछे लगेगा? ओ ये तो दिक्कत आ रही। क्या आपको पता है कि ये कहाँ पे लगेगा? तो हमें ज़रूर बताएं। ओ ये यस, यहाँ पे लगेगा। अब हम उठाने चल रहे हैं कचरा। लेकिन हमें अभी फ़ोन आया कि तुमको कचरा नहीं, तुमको तो रोड बनाना है। एक गड्ढे का 300 रुपये मिलेगा तुमको। और मैं चल दिया सीधे, क्योंकि मेरे को कपड़े भी लेना है इसलिए। और मैं ये सीधे जाते जा रहा हूँ। अभी तक मेरे को कोई गड्ढा नहीं मिला। और ये मिल गया, और ये गड्ढा आ गया। देखो 300 रुपये मेरे हो गए हैं यहाँ पे। और ये देखिए मैं लग गया इसमें बनाने में। ओ ये कौन है भाई? तू कौन है बे? ओ ये गड्ढे को दापता है। ये देखो ऐसे करके। चलो ठीक है, दोनों लोग मिल के काम करेंगे। ठीक है। और अब आगे चलते हैं, दूसरा गड्ढा ढूंढते हैं, क्योंकि अभी मेरे पास 300 रुपये ये हुए हैं। क्या होगा आज मेरा? ओ ये आगे चलते। ओ ये दूसरा भी गड्ढा आ गया, इसको भी भर देते हैं। 600 रुपये होंगे अपने। और ये देखो अपना दोस्त है, कितनी जल्दी आ जाता है। मैं इसको कॉल भी नहीं करता, ये फिर भी आ जाता है। ओ यस, चलो तीसरा गड्ढा ढूंढते हैं जिससे हमारे 900 रुपये हो। मेरे को फ़ोन आया है कि तुमको 900 रुपये मिलेंगे। अभी 2 हुए हैं, शायद आगे एक और गड्ढा मिल जाए। ओ ये देखिए शॉप, यहाँ से आप सब कुछ ले सकते हो। गड्ढा आ गया। अब इसको भी भर देते हैं जल्दी से और अपना काम पूरा करते हैं। और 900 रुपये लेके चलते हैं घूमने आज। ओ यस, ठीक है भाई, तू भी अपना जल्दी काम कर और आगे से तू भी पैसे ले लेना अपने। ओके ठीक है भाई।